हेलो पेरेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज मैं टॉपिक ला रही हूँ आपके सामने, वो है बच्चे की खांसी जुखाम, जिससे पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। पर कोई बात नहीं, डोंट वेरी, होम रेमेडी से भी काम ना चल रही है। हॉस्पिटल भी दूर है या फिर रिस्की है, आजकल लॉकडाउन में नहीं जा सकते हैं। तो मैं आपके सामने 4 दवाइयाँ ला रही हूँ, जिससे आपका बच्चा एकदम ठीक हो जाएगा और आप भी खुश रहेंगे, बच्चा भी खुश रहेगा। पहली दवाई है ये बच्चे के नाक में डालिए। सुबह से दिन 3-4 बार दिन भर में डालिए और 2-2 बूंद दोनों नाकों में, जिससे कि क्या होगा कि आपके बच्चे की जो ब्लॉक नाक है वो खुल जाएगी और बच्चा अच्छे से सांस ले पाएगा, दूध पी सकता है, रात को चैन से सोएगा। ये दवाई ज़्यादा कुछ नहीं है, नमक पानी का घोल है, पर आप इसे घर पे ट्राई ना कीजिए, क्योंकि ये हम इतनी क्वांटिटी का नहीं बना सकते जितनी क्वांटिटी बच्चे के लिए चाहिए। तो हार्म होने से अच्छा क्या फ़ायदा। हमें जिस चीज़ से रिलीफ चाहिए तो 40-50 रुपये वगैरह में मिल रही है, तो हम इसी का यूज़ क्यों ना करें, है ना। दूसरी दवाई है, जब हमारे बच्चे की नाक बहती रहती है, गला घर घर करता है, वो ढंग से कोई चीज़ दूध दाद भी नहीं पी पाता है, क्योंकि उसके गले में बलगम जम जाता है। तो उसके लिए ये वाली दवाई है, तो हमें मेडिकल स्टोर में आराम से मिल जाएगी। मैं अपने वीडियो में दिखा ही रही हूँ आपको, उस हिसाब से ले लेना। ज़रूरी नहीं कि यही दवाई लेनी है, इसी सेम डिस्क्रिप्शन की दूसरी दवाई भी मिल सकती है आपको। बस आपको मेडिकल स्टोर में दिखाना है, वो आपको आराम से दे देंगे। तीसरी दवाई है, अगर आपके बच्चे की नाक सूखी हुई है और सांस नहीं ले पा रहा है, बार बार नाक में हाथ रह रहा है, रगड़ रहा है, मतलब उसे ईचिंग हो रही है, खुजली हो रही है, तो उसके लिए ये वाली दवाई है। मैं वीडियो में दे रही हूँ, मैं बार बार बोल रही हूँ, सॉरी। और तो चौथी दवाई है, अगर बच्चे का जुकाम काफ़ी बढ़ गया है, रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो आपको ये एंटीबायोटिक ट्राई करनी पड़ेगी। दिन सुबह शाम 2 टाइम में आपको पिलाना है। और बच्चे की क्वांटिटी के हिसाब से 10-10 ml, अगर थोड़ा बड़ा बच्चा, छोटा बच्चा तो 5-5 ml पिलाइए। इसमें ड्रॉपर रहता है ऑलरेडी, तो ड्रॉपर के हिसाब से आप पिला सकते हैं बच्चे को। और अगर ये सब ट्राई करने के बाद भी बच्चे को रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो आप डेफिनेटली डॉक्टर के पास जाइए। और वैसे तो रिलीफ मिल जाएगा, 3-4-5 दिन में आपको पूरा रिजल्ट मिल जाएगा कि आपका बच्चा एकदम ठीक हो गया है। सो गाइस, मुझे सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। दिस इज़ माय फर्स्ट वीडियो।